सर्दी खांसी में कौन सी चाय लाभदायक है? जवाब जानने से पहले अगर आप एक सच्चे देशभक्त हैं तो तिरंगे के लिए एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आपका सही जवाब है अदरक। ऐसे ही मजेदार और रोचक वीडियो देखने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।